वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे न्यू वीडियो में। एंड आज मैं बात करूँगा अमोक्सिलिन एंड पोटेशियम के बारे में, जो कि IP 625 mg टेबलेट है। एंड बात करेंगे ये किस कंडीशन में डॉक्टर द्वारा पेशेंट को दी जाती है। तो वीडियो में बने रहिए। एंड यदि आप नए हो मेरे चैनल पे तो आपसे रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ताकि नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आपके सामने आते रहे और मेडिसिन की संपूर्ण जानकारी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, अमोक्सिलिन 625 ये mg टेबलेट है, जो यदि किसी पेशेंट को चोट वगैरह लगी हो, घाव वगैरह हो गए हो, तो उस कंडीशन में ये डॉक्टर द्वारा दी जाती है एंड आप ले सकते हैं। या टांके वगैरह आए हो किसी पेशेंट को, तो उस कंडीशन में भी उनको ठीक करने के लिए दी जाती है। एंड यदि आपको खांसी है, छाती वगैरह बोल रही है, कफ वगैरह जम गया है, तो उनको ठीक करने के लिए भी ये दी जाती है। ये एक अमोक्सिलिन एंटीबायोटिक टेबलेट है, IP 625 mg। एंड एलर्जी वगैरह हो गई हो, या चोट वगैरह लगी हो, घाव वगैरह हो, खांसी हो, तो उस कंडीशन में दी जाती है। एंड बात करें इसकी कंपोजिशन की, तो अमोक्सिलिन इसके अंदर 500 mg डाला गया है। एंड क्लोवोनिक एसिड इसके अंदर 125 mg डाला हुआ है। तो किसी भी मेडिकल से आप ले सकते हैं अमोक्सिलिन 625 mg। एंड बात करते हैं इसकी किस कंपनी द्वारा बनाई गई है। ये फ्लेमिक्लैब कंपनी द्वारा बनाई गई है। एंड फ्लेमिक्लैब 625 mg ये टेबलेट है। ये आपको खोल के दिखा देता हूँ। देख लीजिए। एंड थोड़ी महंगी है ये, पर काफ़ी लाभदायक है, किसी भी मेडिकल से आसानी से आपको मिल जाएगी। तो डॉक्टर की राय लेके ये टेबलेट लें, ऐसे ना लें। एंटीबायोटिक टेबलेट है ये अमोक्सिलिन, एंड आप ये घर में रख सकते हैं। एंड आपसे रिक्वेस्ट है डॉक्टर की राय लेके लें, ऐसे ये टेबलेट ना लें। एंड आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू दोस्तों।